मती दी इंजील बाप 8 मसीह दे अख्तियार वाले काम जहां ओ पहाड़ों उतरिया तां वड्डी भीड़ ओदे मगर लग पई। वेखो एक कोड़ी ने कोल आन के उसनु अगे मथा टेक के आख्या, प्रभु जी जे तू चाहे ता मैनू शुद्ध कर सकदा है। ता उसने हाथ लम्मा करके ओनू छुया अते आख्या, मैं चाहता हाँ तू शुद्ध हो जा। अते उस वेले ओदा कोड जांदा रहा। ता येसु ने उसनु आख्या, खबरदार किसे नु ना दसी, पर जाके अपना आप जाजक नु विखा अते जेड़ा पेट मूसा ने ठहराई चढ़ा पाई उना लई साखी होवे। जहां ओ कफरनहूम विच वड़िया ता एक सूबेदार उस कोल आया अते ओदी मिन्नत करके कहा, प्रभु जी मेरे नौकर झोले दा मारिया घर विच वड्डा दुखी पिया है अते उसने ओनु आख्या, मैं आन के ओनु चंगा कर देंगा। पर सूबेदार ने उत्तर दिता, प्रभु जी मैं इस जोग नहीं जो तू मेरी छत दे हेठा आवे, पर मेरा बचन ही कर ता मेरा नौकर चंगा हो जाऊ, क्यों जो मैं भी एक मनुख दुए दे हुकम विच हां अते सिपाहियां नू अपने अख्तियार विच रखदा हां और एक नू आखदा हां जा ता ओ जांदा है, दुए नू आ ता आवांदा है और अपने चाकर नू ए कर ता ओ करदा है। येसु ने यह सुन के अचरज मन्या अते ओनू जेड़े मगर मगर आउंदे सन कहा, भाई मैं तुहानू सत आखदा हां कि इजराइल विच भी मैं एडी नेचा नहीं वेखी, और मैं तुहानू आखदा हां जो बथेरे चढ़दे हो अते लैंदे हो आउणगे अते सुर्ग दे राज विच अब्राहम अते इजाक अते यकूब नाल बैठणगे, पर राज दे पुत्र बाहर दे अंधकोर विच कड्डे जाणगे, उत्थे रोणा अते कचीचियां वटणा होवेगा। ता येसु ने सूबेदार नू कहा, जा जही का नेचा कीती तेरे लई तिहा ही होवे। अते वो नौकर उसे कड़ी चंगा हो गया। येसु ने पतरस दे घर विच आण के ओदी सस नू ताप नाल पई होया वेख्या अते उसने ओदा हाथ छोया अते ओदा ताप ले गया और उन्हें उठ के उसदी खातर कीती।
ਅਤੇ ਜਾਂ ਸਾਂਝ ਹੋਈ ਉਸ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਭੂਤ ਚਿੰਬੜੇ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਉਸ ਨੇ ਬਚਨ ਨਾਲ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਸਾਰੇ ਰੋਗੀਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਜੋ ਯਸ਼ਾਇਆ ਨਬੀ ਦਾ ਉਹ ਵਾਕ ਪੂਰਾ ਹੋਵੇ ਭਾਈ ਉਹਨੇ ਆਪੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਦਗੀਆਂ ਲੈ ਲਈਆਂ ਅਤੇ ਰੋਗਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਤਦ ਯੇਸੂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਭੀੜ ਆਪਣੇ ਚੁਫੇਰੇ ਵੇਖ ਕੇ ਪਾਰ ਚੱਲਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗ੍ਰੰਥੀ ਨੂੰ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਤੂੰ ਜਾਵੇਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮਗਰ ਚੱਲਾਂਗਾ ਅਤੇ ਯੇਸੂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਭਾਈ ਲੂੰਬੜੀਆਂ ਦੇ ਘੁਰਨੇ ਅਤੇ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਆਲਣੇ ਹਨ ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਿਰ ਧਰਨ ਨੂੰ ਵੀ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਔਰ ਚੇਲਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਰ ਦੂਏ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਦਿਓ ਜਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਦੱਬਾਂ ਪਰ ਯੇਸੂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਚੱਲਿਆ ਆ ਅਤੇ ਮੁਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੁਰਦੇ ਦੱਬਣ ਦੇ ਜਾਂ ਉਹ ਬੇੜੀ ਉੱਤੇ ਚੜਿਆ ਉਹਦੇ ਚੇਲੇ ਉਸਦੇ ਮਗਰ ਆਏ ਔਰ ਵੇਖੋ ਝੀਲ ਵਿੱਚ ਐਡਾ ਤੂਫਾਨ ਆਇਆ ਜੋ ਬੇੜੀ ਲਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲੁਕਦੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਸੁੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜਗਾਇਆ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਬਚਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮਰ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੇ ਥੋੜੇ ਪ੍ਰਤੀਤ ਵਾਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਡਰਦੇ ਹੋ ਤਦ ਉਹਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਪੌਣ ਅਤੇ ਝੀਲ ਨੂੰ ਦਬਕਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਵੱਡਾ ਚੈਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਬੋਲੇ ਜੇ ਇਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪੁਰਖ ਹੈ ਕਿ ਪੌਣ ਅਤੇ ਝੀਲ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਜਾਂ ਉਹ ਪਾਰ ਗਰਦਨੀਆਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤਾਂ ਦੋ ਮਨੁੱਖ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਭੂਤ ਚਿੰਬੜੇ ਹੋਏ ਸਨ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਉਹ ਐਡੇ ਕਰੜੇ ਸਨ ਜੋ ਉਸ ਰਸਤੇ ਕੋਈ ਲੰਘ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਆਖਿਆ ਹੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਤੇਰਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਵੇਲਿਓਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੇਣ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਦੂਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੂਰਾਂ ਦਾ ਇੱਜੜ ਚੁਗਦਾ ਸੀ ਹਰ ਭੂਤਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸੂਰਾਂ ਦੇ ਇੱਜੜ ਵਿੱਚ ਕੱਲ ਦੇ ਉਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਓ ਤਾਂ ਉਹ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸੂਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਵੜੇ ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਕਿ ਸਾਰਾ ਇੱਜੜ ਢਾਹੇ ਉੱਤੋਂ ਸਿਰ ਤੋੜ ਭੱਜ ਕੇ ਝੀਲ ਵਿੱਚ ਜਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਮੋਇਆ ਤਦ ਚਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੱਠੇ
ਅਤੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਵਾਰਤਾ ਅਤੇ ਭੂਤਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਵਿਥਿਆ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਸਾਰਾ ਨਗਰ ਯੇਸੂ ਦੇ ਮਿਲਣ ਨੂੰ ਨਿਕਲਿਆ, ਪਰ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਜੋ ਸਾਡੀ ਹੱਦੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾ। ਮਤੀ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਬਾਪ 9 ਮਤੀ ਨੂੰ ਸੱਦਾ। ਉਹ ਬੇੜੀ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਪਾਰ ਲੰਘਿਆ ਔਰ ਆਪਣੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਮੰਜੀ ਉੱਤੇ ਪਏ ਹੋਏ ਅਧਰੰਗੀ ਨੂੰ ਉਸ ਕੋਲ ਲਿਆਏ। ਅਤੇ ਯੇਸੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੇਚਾ ਵੇਖ ਕੇ ਉਸ ਅਧਰੰਗੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਹੇ ਪੁੱਤਰ, ਹੌਸਲਾ ਰੱਖ, ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਮਾਫ ਹੋਏ। ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਕਈਆਂ ਗ੍ਰੰਥੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕੁਫਰ ਬਕਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਯੇਸੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਵਿਚਾਰ ਮਲੂਮ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਬੁਰੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਭਲਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਖਾਲੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਜੋ ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਮਾਫ਼ ਹੋਏ, ਜਾਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਭਾਈ ਉੱਠ ਅਤੇ ਤੁਰ? ਪਰ ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੋ, ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਅਖਤਿਆਰ ਹੈ। ਤਦ ਉਸਨੇ ਅਧਰੰਗੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਉੱਠ, ਆਪਣੀ ਮੰਜੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਘਰ ਚਲਿਆ ਜਾ। ਤਾਂ ਉਹ ਉੱਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਤੁਰ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਭੀੜ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਡਰ ਗਈ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਉਹਨੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਅਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤਾ। ਯੇਸੂ ਨੇ ਉਥੋਂ ਅੱਗੇ ਵਧ ਕੇ ਮਤੀ ਨਾਮੇ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਮਸੂਲ ਦੀ ਚੌਕੀ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ ਵੇਖਿਆ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਹੋ ਤੁਰ। ਅਤੇ ਉਹ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਹੋ ਤੁਰਿਆ। ਕਿ ਜੇ ਉਹ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਬੈਠਾ ਸੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸੂਲੀ ਅਤੇ ਪਾਪੀ ਆਣ ਕੇ ਯੇਸੂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਗਏ, ਅਤੇ ਫਰੀਸੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਦੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਮਸੂਲੀਆਂ ਅਤੇ ਪਾਪੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਖਾਂਦਾ ਹੈ? ਪਰ ਉਹਨੇ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਨਰੋਇਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਰੋਗੀਆਂ ਨੂੰ ਹਾਕਮ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਸਿੱਖੋ ਕਿ ਮੈਂ ਬਲੀਦਾਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਰ ਦਇਆ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਮੈਂ ਧਰਮੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਤਦ ਯੂਹੰਨਾ ਦੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਜੋ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਫਰੀਸੀ ਬਹੁਤ ਵਰਤ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ,
पर तेरे चेले वर्त नहीं रखते। यीशु ने उन्हां नूं आख्या, जिन्हां चिर लाड़ा जनेतियां दे नाल है, भला ओ सोग कर सकदे हन? पर ओ दिन आउणगे जद लाड़ा उन्हां तों अड कीता जावेगा, तद ओ वर्त रखणगे। पुराने कपड़े नूं कोरे दी टाकी कोई नहीं लाउंदा, क्यों जो ओ टाकी जिहड़ी लाई है उस कपड़े तों कुछ खिच लैंदी है, अते ओ लंगार वध जांदा है, अते ना नवी मैल नूं पुरानियां मशकां विच भरदे हन, तां मशकां पट जांदियां हन अते मैल वग जांदी है अते मशकां दा नाश हो जांदा है, पर नवी मैल नवीं मशकां विच भरदे हन, सो ओ दोवें बच रहिंदियां हन। जद उन्हां नूं इह गल्लां कह रहा सी कि वेखो, एक सरदार ने आण के उहदे अगे मथा टेकिया अते आख्या, मेरी बेटी हुणे मरी है, पर तूं आण के अपना हथ उस उत्ते रख तां उह जी पवेगी। फिर यीशु उठ के अपने चेलियां सने उहदे मगर तुर पिया। और वेखो, एक जनानी जिहदे 12 वरियां तों लहू आउंदा सी, पिछों दी आण के उहदे कपड़े दा पल्ला छुया, क्यों जो ओ अपने जी विच आखदी सी, भाई जे मैं निरा उहदे कपड़े नूं छू लवां तां चंगी हो जावांगी। तद यीशु ने पछां मुड़ के अते उनू वेख के आख्या, बेटी हौसला रख, तेरी निचा ने तेनू चंगा कीता। वो जनानी उसे कड़ियों चंगी हो गई। यीशु सरदार दे घर विच गया अते बांसुरी वजाण वालियां नूं अते भीड़ नूं रौला पाउंदियां वेख के आख्या, लांबे होवो, क्यों जो कुड़ी मरी नहीं पर सुती है। पर ओ उस उत्ते हसे, तां भीड़ बाहर कढ़ी गई, तां उसने अंदर जा के उसदा हथ फड़िया अते कुड़ी उठी। And she got up. और एक खबर उस सारे देश विच खिंड गई। जां यीशु उत्थो तुरिया ता दो अन्ने उहदे मगर हाका मारदे आए अते बोले, हे दाऊद दे पुत्तर, साडे उत्ते दया कर। और जां ओ घर विच गया ता ओ अन्ने उहदे कोल आए अते यीशु ने उहनां नूं कहा, भला तुहानूं नेचा है जे मैं इह कम कर सकदा हां? उहनां उहनूं आख्या, हां प्रभु जी। तद उसने उन्हां दी अखां नूं छू के बोलिया, जही तुहाडी नेचा है तुहाडे लई तिहा ही होवे, अते उन्हां दी अखियां खुल गईयां। तां यीशु ने तकीर नाल उन्हां नूं आख्या, खबरदार, कोई ना जाने। पर उन्हां ने निकल के सारे देश विच उहदा जस खंडाया। फिर उन्हां दे बाहर निकलदिया ही
वेखो एक गुंगे नू जिनू भूत चिंबड़िया होया सी उहदे कोल लियाए अते जद भूत कढ़िया गया तद गुंगा बोलन लग पिया अते भीड अचरज मन के आखन लगी भाई इसराइल विच इस प्रकार कदी नहीं वेख्या पर फरीसियां ने कहा वो तां भूतां दे सरदार दी सहायता नाल भूतां नू कढ़दा है यीशु उन्हां दीआं समाजां विच उपदेश दिंदा अते राज दी खुशखबरी दा प्रचार करदा होया अते सारे रोग अते सारे मंदगी दूर करदा होया सरबत नगरां अते पिंडां विच फिरिया अते जां उन्हें भीड़ां वेखियां तां उस नूं उन्हां उत्ते तरस आया क्यों जो उन्हां भेड़ां वांग जिन्हां दी अयाली ना होवे ओ लोक माड़े हाल अते डामाडोल फिरदे सन तद उन्हें अपने चेलियां नूं आख्या खेती पक्की हुई तां बहुत है पर वाढे थोड़े हन इसलिए तुसी खेती दे मालक दे अग्गे बिनती करो जां अपने खेती वड्ढन नूं वाढे घल दवे मती दी अंजील बाप दसवां बारह रसूल उसने अपने बारह चेलियां नूं कोल सद के उन्हां नूं अख्तियार दिता जो भ्रष्ट आत्मा नूं कढ़न अते सारे रोग अते सारी मंदगी नूं दूर करन बारह रसूलां दे ए नां हन पहला शमाउन जिहड़ा पतरस कहाउंदा है अते उहदा भरा अंद्रयास अते जब्दी दा पुत्तर यकूब अते उहदा भरा यूहन्ना फिलिप्स अते बर्थुलमई थोमा अते मती मसूलिया हलफई दा पुत्तर यकूब अते बदई शमाउन कनानी अते यहूदा इस्करियोती जिसने ओनू फड़वा भी दिता इना बारा नू यीशु ने कल्या अते उना नू ए आग्या दे के कहा तुसी पराईया कौमा दे राह ना जाना अते सामरिया दे किसे नगर विच ना वड़ना सगों इसराइल दे घराने दियां गुआचियां हुईयां भेड़ां कोल जाओ अते तुरदे तुरदे प्रचार करके आखो भाई स्वर्ग दा राज नेड़े आया है रोगियां नूं चंगा करो मुर्दियां नूं जलाओ कोड़ियां नूं शुद्ध करो भूतां नूं कढ़ो तुसां मुफ्त लिया है मुफ्त ही दिओ ना सोना चांदी ना तांबा अपने कमर कस्से विच लाओ अते ना राह दे लई झोला ना दो कुर्ते ना जुत्ती अते ना लाठी लाओ क्यों जो कामा अपने भोजन दा हकदार है अते जिस नगर या पिंड विच वड़ो पुछो भाई इत्थे लायक कौन है अते जिन्ना चेर ना तुरो उत्थे ही टिको और घर विच वड़दियां उहदी सुख मंगो अते जे घर लायक होवे तां तुहाडी शांति ओनू पहुंचे पर जे लायक ना होवे तां तुहाडी शांति तुहानू मुड़ आवे अते जे कोई तुहानू कबूल ना करे ना तुहाडियां गल्लां सुने तां तुसी उस घर अथवा नगर तों बाहर निकल के अपने पैरां दी मिट्टी झाड़ सुट्टो मैं तुहानू सत आखदा हां भाई न्याओ दे दिन उस नगर नालों सदूम अते अमोरा दे देश दा हाल चलण जोग होवेगा वेखो मैं तुहानू भेड़ां वांग बघाड़ां विच भेजदा हां सो तुसी सप्पां वर्गे होशियार अते कबूतरां वर्गे भोले होवो पर मनुखां तों चौकस रहो क्यों जो ओह तुहानू मजलिस दे हवाले करनगे अते अपनियां समाजां विच कोड़े मारनगे अते तुसी मेरे कारण हाकमां अते राजयां दे अगे हाजर कीते जाओगे जो उन्हां उत्ते और पराईयां कौमां उत्ते साखी होवे पर जद ओह तुहानू फड़वाउण तां चिंता ना करो जो असीं क्युकर या कि बोलीए क्योंकि जिहड़ी गल तुसां बोलनी है ओह तुहानू उसे घड़ी बख्शी जावेगी बोलण वाले तुसी तां नहीं
पर तुहाडे पिता दा आत्मा जिहड़ा तुहाडे विच बोलदा है हर भाई भाई नूं अते प्यो पुत्तर नूं मौत लई फड़ाएगा अते बालक अपने मापिआं दे विरुद्ध उठ खड़े होणगे अते उहनां नूं मरवा सुट्टणगे अते मेरे नाम करके सब लोग तुहाडे नाल वैर रखणगे पर जिहड़ा अंत तोड़ी सहेगा सोई बचाया जाएगा पर जद लोग तुहानूं इक नगर विच सताउण तद दूए नूं भज जाओ क्योंकि मैं तुहानूं सत आखदा हां भाई तुसी इजराइल दियां सारियां नगरां विच ना फिर लवोगे कि मनुख दा पुत्तर आ जावे चेला गुरु नालों वड्डा नहीं ना चाकर अपने मालक नालों एना बहुत है जो चेला अपने गुरु जिहा अते चाकर अपने मालक जिहा होवे जां उहनां घर दे मालक नूं बाल जबूब आख्या तां किन्ना वधीक उहदे घरदिआं नूं ना आखणगे सो तुसी उहनां कोलों ना डरो क्योंकि कोई चीज लुकी नहीं जिहड़ी प्रगट ना कीती जावे ना कुछ गुप्त है जो जाणिआ ना जावेगा जो कुछ मैं तुहानूं अंधेरे विच दसां तुसी उहनूं चानण विच आखो अते जो कुछ तुसी कन्नां विच सुणदे हो कोठिआं उत्ते उहदा प्रचार करो और उहनां कोलों ना डरो जिहड़े देही नूं मार सुट्टदे हन पर रूह नूं नहीं मार सकदे सगों उसे कोलों डरो जिहड़ा देही अते रूह दोहां दा नरक विच नाश कर सकदा है भला एक पैसे नूं दो चिड़ियां नहीं विकदियां अते उहनां विचों एक भी तुहाडे पिता दी मर्जी बिना धरती उत्ते नहीं डिगदी पर तुहाडे सिर दे वाल भी सब गिने होए हन सो ना डरो तुसी बहुतियां चिड़ियां नालों उत्तम हो उपरंत जो कोई मनुखां दे अगे मेरा इकरार करेगा मैं भी अपने पिता दे अगे जिहड़ा स्वर्ग विच है उहदा इकरार करांगा पर जो कोई मनुखां दे अगे मेरा इनकार करेगा मैं भी अपने पिता दे अगे जिहड़ा स्वर्ग विच है उहदा इनकार करांगा इह ना समझो भाई मैं धरती उत्ते मेल कराउण आया मेल कराउण नहीं सगों तलवार चलाउण आया हां पर अ सोर्ड क्यों जो मैं मनुख नूं उहदे प्यो तों अते धी नूं उहदी मां तों अते नूह नूं उहदी सस तों अड करन आया हां और मनुख दे वैरी उहदे घर दे ही होणगे will be the members of his own household. Anyone who जो कोई प्यो या मां नूं मेरे नालों वध प्यार करदा है मेरे जोग नहीं अते जो कोई पुत्तर या धी नूं मेरे नालों वध प्यार करदा है मेरे जोग नहीं is not worthy of me. अते जे कोई अपनी स्लीब चुक के मेरे मगर ना तुरे मेरे जोग नहीं is not worthy of me. जिस किसी ने अपनी जान लभ लई will lose it. ओ उस नूं गवावेगा अते जिस किसी ने मेरे ही अपनी जान गवाई ओ उस नूं लभ लवेगा जिहड़ा तुहानूं कबूल करे ओ मैनूं कबूल करदा है and he who receives me अते जिहड़ा मैनूं कबूल करे ओ मेरे ਘੱਲਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਫਲ ਪਾਵੇਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮੀ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਧਰਮੀ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਉਹ ਧਰਮੀ ਦਾ ਫਲ ਪਾਵੇਗਾ ਜੋ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਛੋਟਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨੂੰ ਚੇਲੇ ਦੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ ਨਿਹਰਾ ਇੱਕ ਕਟੋਰਾ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਵੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚ ਆਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਫਲ ਕਦੀ ਨਾ ਗੁਆਵੇਗਾ